दिल्ली के तुर्कमान गेट इलाके में फैज़े इलाही मस्जिद के पास बुलडोजर एक्शन किया गया। पुलिस प्रशासन का दावा है कि मस्जिद के आसपास मौजूद अवैध निर्माण को ढहाने के लिए कार्रवाई की गई, जिसके लिए मौके पर 30 से ज्यादा बुलडोजर पहुंचे थे, जिसके बाद अवैध अतिक्रमण को ध्वस्त कर दिया गया। लेकिन यहाँ अभी भी जेसीबी मशीन का काम जारी है, क्योंकि टूट-फूट के बाद मलबा इतना है कि अभी कुछ दिन और लगेंगे इसे हटाने में। इसी बीच तुर्कमान गेट के पास फैज़ इलाही मस्जिद के इलाके में सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है।